शहर की औरत के पास एक पैसों का पेड़ होता है और गांव की औरत के पास एक असली टाइगर होता है। एक दिन गांव की औरत का टाइगर शहर की औरत का पैसों का पेड़ को तोड़ फोड़ देता है। शहर की औरत ये देखकर गुस्सा हो जाती है तो वो गांव की औरत से लड़ने लगती है। टाइगर ये देखकर शहर की औरत के पीछे भागने लग जाता है तो औरत डर के मारे भागने लग जाती है। तभी गांव की औरत रोने लग जाती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।